ये है आर्गन वेल्डिंग मशीन। तो इसका जो पाइप लाइन है वाटर वाटर कूलिंग के लिए आता है, वो होस क्रिम्पिंग करने के लिए आया है, क्योंकि वो क्लिप पाइप है, वो अलाउड नहीं है। ये आर्मी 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 कैंप में जाएगा काम करने के लिए, इसके लिए वो क्रिम्पिंग लागू चाहिए। तो देखो फिटिंग डाल रहे हैं। देखो भाई, ये नॉर्मल हैंड कर्सिंग क्रिम्पिंग हो चुका है। ये सब होगा यहाँ पे कनेक्शन यहाँ से है। ये वाटर प्रेशर के लिए है, कूलिंग के लिए। मशीन को ठंडा करके रखेगा, ज़्यादा हीट